जब रात छा जाती है और सन्नाटा एक हथियार बन जाता है। ये कोई साधारण कुत्ता नहीं है, यह एजेंट शैडो है। एक मिशन, 0 गलतियां, विफलता का कोई विकल्प नहीं। बिना आवाज किए सीमाएं पार करते हुए वो वहां पहुंचता है जहां इंसान नहीं पहुंच सकते। हर कदम सोच समझकर उठाया जाता है, हर सांस नियंत्रित होती है। 10 सेकंड, एक निर्णय और इतिहास हमेशा के लिए बदल जाता है। उन्होंने उसे आते देखा, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। मिशन पूरा, लक्ष्य निष्क्रिय। नायक हमेशा वर्दी नहीं पहनते, कुछ 4 पैरों पर चलते हैं।